और रो रहा था यार शान, पता नहीं। एक मिनट में निकालता हूँ इसको। नहीं फंसा नहीं हुआ वो, नहीं बच गया वो, कुछ नहीं हुआ उसको। ठीक है हाँ जाओ आ जाओ। अंदर तो जाए ना, पता तो चले। एक बैठी हुई है यहाँ पर, बैठी हुई है दोस्तों, ये देखें, ये नर है, पता नहीं मेरे ख्याल में ये नर है। मादा हमारी बाहर घूम रही है। देखे यार, ये दे सकती है। और एक और चीज भी है दोस्तों, अभी हम घर आ रहे थे ना, वहाब भैया ने हमें बोला कि यहाँ पर तोते आए हुए थे, 2 तोते थे, पेयर रिंग नेक। एक हम क्या करने वाले हैं कि ड्रेन खोल देते हैं। हमारे दोस्तों ग्रीन पैरेट ना अब कामयाब होते कि नहीं होते ना है दोस्तों। हाँ। तो फिर हम अपने तोते इसके अंदर बंद करेंगे। हाँ। और फिर देखेंगे क्या पता उस तरीके से फिर वो आ जाए। पहले हम ये वाला तरीका इस्तेमाल करें। पहले सिंपल। तब भैया ने हमें बोला कि यहाँ पर तोते आए हुए थे, 2 तोते थे, पेयर रिंग नेक। कौन सा था, ब्लैक में से था कोई। ये मुर्गी बाहर निकलेगी ना, इसके चूजे भी अंदर नहीं आएंगे फिर। और ये जो रंगीन वाले हैं जो हमने रात को, और जल्दी से बंदोबस्त करते हैं बकरी का। तो दोस्तों हम पराली लेने के लिए यार गए थे, लेकिन